दोस्तों अब हम आए हैं मार्केट में देखने रिएक्शन पब्लिक का कैसा आता है रिएक्शन। काफ़ी लोगों ने मना कर दिया है, अभी देखते हैं। एक मेरा मित्र है उसको करवाते हैं, उसका रिएक्शन कैसा आता है। ये है, तो ये मोनू है, मोनू को हम लोग करवाएंगे। मोनू बाहर आ जाओ मेरे भाई थोड़ा सा। चलो भाई, ठीक आती है हल्के से। हाँ हल्का से थोड़ा सा डालूंगा इतना। पूरा अंदर मुंडी ऊपर गया पूरी। हाँ अब खींच ले अंदर की तरफ जोर की। अब दूसरी नाक में ले, अब दूसरी नाक में ले, दोबारा ले, जोर की खींच। अच्छी कैसा लग रहा मोनू? तो भाई तो कर दे सबको फिर स्माइल के साथ।